राजनांदगांव जिले में हो रही पिछले 2 दिनों की बारिश ने जिला अस्पताल को जलमग्न कर दिया है। आपको बता दें कि जिला अस्पताल के महिला और पुरुष वार्ड में बारिश का पानी जा घुसा है, जिससे कि अस्पताल स्टाफ और मरीज सहित परिजनों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। दोनों वार्डों में पानी भर जाने के कारण महिला और पुरुष वार्ड के ऊपर के फ्लोर पर शिफ्ट किया गया है। वहीं इस पूरे मामले में अस्पताल के सिविल सर्जन का कहना है कि अस्पताल का ड्रेनेज सिस्टम खराब है। पिछले 7 से 8 सालों से बारिश में अस्पताल का यही हाल है और इस वर्ष भी अस्पताल में बारिश के समय पानी में लोगों का इलाज करवाना पड़ रहा है।